Welcome back to my video again, and today morning the scenes are quite different. आप पहले देखो सीन फिर पता चलेगा क्या है सीन। 10 बजे है and सीधी पूरा अंधेरा हो गया है। बारिश हो रहा है यहाँ पे, बहुत ज़्यादा बारिश एंड मौसम सुबह से ख़राब किया होता है। अभी बारिश स्टार्ट हुई एंड जस्ट आई केम ऑन द टेरेस टू शो यू गाइस हाउ द वेदर इज एंड थॉट ऑफ शूटिंग a video for today's vlog as well. And when I woke up today morning, I was literally shocked today because when I saw the cases of COVID-19, it was more than 3,500 that was reported in last 24 hours, and deaths were almost more than 100. You know, तो पता नहीं चल रहा है कि ये चीज़ें कब थमेंगी, दिनों दिन बढ़ती जा रही है। आई हैव नेवर सीन ए डिक्रीजिंग ट्रेंड एंड दी ओनली होप इज कि कभी तो डिक्रीजिंग ट्रेंड हो, मैं जा सकूँ पुणे एंड यू नो आई शुड रिज्यूम माई वर्क एज सून एज पॉसिबल बिकॉज अब तो डर सा आने लगा है, एकदम सा डर लग रहा है एंड पता नहीं क्या होगा। आई डोंट नो इफ़ यू गाइस आर फीलिंग द सेम थिंग। आप कहीं जॉब कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, प्राइवेट सेक्टर, इवन इन गवर्नमेंट सेक्टर, अभी के सिचुएशन में इफ़ यू विल आस्क माई ओपिनियन दैन गवर्नमेंट सेक्टर इज़ द बेस्ट सेक्टर राइट नाउ। इस असीम भक्ति से श्री हनुमान जी बहुत प्रसन्न हुए और उसके सम्मुख प्रकट होकर बोले कि नंदा, मैं तेरी भक्ति से बहुत प्रसन्न हूँ, तो उठ और वर मांग। आफ्टर 40-45 डेज आज पहली बार खगड़िया में तेलंगाना से पैसेंजर ट्रेन आई है, जहाँ पे जो वहाँ के फंसे हुए लोग थे उनको लेकर आया है। तो आई गॉट द ग्लिम्स ऑफ दिस सीन, वहाँ पे स्टेशन पे क्या क्या अरेंजमेंट थी, कैसे आया। जस्ट वांटेड टू शो यू गाइस बिकॉज आप भी देखो, क्योंकि खगड़िया ज़्यादा हाईलाइट नहीं होता न्यूज़ चैनल पे या कहीं पे कुछ पे भी, बट यू नो पीपल शुड बी अवेयर ऑफ, एटलीस्ट खगड़िया पीपल शुड बी अवेयर ऑफ। तो आप जरूर देखो। I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now Hope you like the video.